لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم وولايتهم وشجاعتهم وآتشهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. صلوات بر محمد وآل محمد. ہر حمد، ہر ثنا، ہر عظمت، ہر بلندی، ہر عزت، ہر توقیر، ہر شہرت، ہر فضیلت، ہر منقبت، ہر قصیدہ سزاوار ہے اس خدا وحدہ لا شریک کے لیے جو ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، جس نے قلزم لا سے گوہر مکان کو پیکر وجود عطا کیا اور خود لا مکان رہا، جس خدا وحدہ لا شریک نے تخلیق کے فطرت و تکوین ما سوا کا ارادہ کیا اور ایک ادائے کن کے ذریعے چشم زدن سے بھی کم حصے میں چندیاں لمحائے گوناگوں کو کتمان عدم سے نکال کر منشأ شہود پا جلوہ گر کر دیا. درود اور سلام ہے ان انوار مقدسات پر ذات واجب نے جنہیں اپنی معرفت کے لیے اپنے نور سے خلق فرمایا، وہ انوار جو اس کی اندیت میں مکین تھے، اس کی وحدانیت دنیا میں نشر کرنے کے لیے جلوہ گر ہوئے اور باز گشت کر کے اس کی توحید میں ضم ہو گئے. اس خدا وحدہ لا شریک کی سب سے بڑی حمد اور تعریف یہ ہے کہ وہ ان ہستیوں کا خالق ہے جو فرش پہ ہوں تو سب کے سب محمد ہوتے ہیں، عرش پہ ہوں تو سب کے سب علی ہوتے ہیں. اس خدا وحدہ لا شریک کے وجود پر دلیل کے لیے بس یہی کہہ دینا کافی ہے کہ وہ ہستیاں اس کو سجدہ کرتی ہیں جن کے لیے شافعی جیسے امام اعظم پوری زندگی کہتے رہے، کفا فی فضل مولانا علی جن اقو شک فیہ انہ اللہ ومات الشافعی ام لیس یدری علی جن ربہ ام ربہ اللہ. شافعی پوری زندگی کہتے رہے لیکن سمجھ نہیں پائے کہ ان کا رب اللہ ہے یا ان کا رب علی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میرے علی کو پوری دنیا چھوڑ دے، فرق کوئی نہیں پڑتا، اس لیے کہ کفا فی فضل مولانا علی جن، میرے علی کی فضیلت میں بس یہی کہہ دینا کافی ہے کہ علی میں اگر شک بھی واقع ہوتا ہے تو اللہ ہونے کا شک ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، امام شافعی کہہ رہے ہیں میرا علی وہ ہے جس میں شک بھی ہوتا ہے تو خدا ہونے کا شک ہوتا ہے. امام شافعی فرما رہے ہیں، میں ہزاروں برس عمر نو پاتا رہوں اور ان کی دہلیز کے جاروف کش سلمان کی نالین کے تسموں سے لپٹی ہوئی خاک پاک کے ذروں کو اپنے چہرے پر ملتا رہوں اور پھر سلمان دنیا ادراک میں معرفت کے تخت پر جلوہ افروز ہو کر ایمان کے 10 درجے کا تاج اپنے ماتھے پر سجا کر میری طرف ایک نحیف سی نگاہ کر دے، تب کہیں ممکن ہے کہ میں انوار خدا کی شان میں کچھ بولوں. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. باقاعدہ طور سے میں نے گفتگو کا آغاز کر دیا ہے بنا کسی تمہید کے، جملہ آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں. میں نے جو آیت پڑھی ہے
الیوم یئس الذین کفروا من دینکم, آج کا دن ایسا دن ہے کہ جس دن کافر تیرے دین سے مایوس ہو گیا. آج کا دن جو ہے وہ مایوسی کا سبب ہے, کس کے لیے؟ کافروں کے لیے. میرا محور و مرکز, میرا عنوان ولایت شناسی. ولایت کسے کہتے ہیں؟ ولایت ہے کیا؟ ولایت کا اقتدار کیا ہے؟ ولایت کی رسائی کیا ہے؟ ولایت کی بلندی کیا ہے؟ ولایت کیا کر سکتی ہے؟ ولایت ایک ایسا منصب ہے, ایک ایسا عہدہ ہے جسے اللہ جب چاہے اپنے فضل سے اپنے مخصوص بندے کو عطا کر دے. توجہ کیا آپ نے؟ ہدایت کے لیے کئی مناصب ہیں, جیسے نبوت یہ منصب ہدایت ہے, رسالت منصب ہدایت ہے, امامت منصب ہدایت, خلافت منصب ہدایت, یہ چاروں مناصب منصب ہدایت ہیں. لیکن جب ان کے بعد سب سے اولیٰ بالشان اور باکمال مرتبہ آتا ہے تو اسے ولایت کہتے ہیں. توجہ کیجئے گا, اسے ولایت کہتے ہیں. ولایت کیوں کہتے ہیں بھائی؟ نبوت کیوں نہیں کہا؟ اور میں نے یہ کوئی اپنی طرف سے نہیں کہا کہ سب سے موکم بشان مرتبہ ولایت ہے. اس لیے کہا میں نے, اس لیے کہ اگر نبوت سب سے اعلیٰ بشان مرتبہ ہوتا تو اللہ شریک ہو جاتا. ہائے ہائے ہائے, اللہ شریک نہیں ہوا. نہ اللہ نبوت میں شریک ہوا, نہ اللہ امامت میں شریک ہوا, نہ اللہ رسالت میں شریک ہوا, نہ اللہ خلافت میں شریک ہوا. اللہ نے خود کو ولی کہا, علی کو ولی کہا, رسول کو ولی کہا, اور کسی کو ولی نہیں کہا. وہ اس منصب میں لا شریک ہونے کے باوجود شریک ہو گیا. سب سے اعلیٰ بالشان مرتبہ ہے ولایت کا. نبوت امامت رسالت اور خلافت جب یہ اپنے نقطۂ کمال پر پہنچتے ہیں تو ولی بنتا ہے. آئے ہائے, ولی بنتا ہے. یعنی ولی وہ ہوتا ہے جس کے اندر نبوت کی صفت بھی ہو, رسالت کا کمال بھی ہو, امامت کا مرتبہ بھی ہو, خلافت کی بلندی بھی ہو, اور جب یہ پانچوں مراتب اپنے نقطۂ کمال پر پہنچے تو ولی بنتا ہے. اور یہی ولی جب عرش پہ ہو تو خدا ہوتا ہے, فرش پہ ہو تو رسول ہوتا ہے, نبی ہوتا ہے, اور یہی ولی جب ممبر پہ آ جائے تو علی بن جاتا ہے. اور کیا ولایت؟ ولی اسے کہتے ہیں جو زندے کو مردہ کر دے, مردے کو زندہ کر دے. ہم پہچانیں گے ولی کون ہے. اگر ہے کوئی دعوے دار ولایت تو وہ مردے کو ٹھوکر سے زندہ کر کے دکھائے. دیکھیے, زندے کو مار دینا تو کوئی کمال کی بات نہیں, کسی نے بھی چاقو مار دیا مر گیا, لیکن مردے کو زندہ کرنا کمال ہے, اور یہ صرف ولی خدا کر سکتا ہے. ولی جب چاہے, میں یوں کہوں کہ ولی اگر چاہے تو اپنی بزم میں کہہ دے نکل کتے, تو پھر بندہ بندہ نہیں رہتا, کتا بن جاتا ہے. اور یہی ولی جب ولایت کا مرتبہ آگے بڑھتا ہے, حسن کی صورت میں آتا ہے, اور یہی ولی کسی سے کہہ دے لا تستحین ان تقودی بین الرجال, مردوں کے بیچ میں بیٹھتے ہوئے شرم نہیں آتی, تو پھر وہ مرد نہ رہے, اپنے جنس تبدیل کر جائے. غور کیجئے گا, یہ ولایت ہے. اور اسی ولی کا تعارف کرانے کے لیے اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا, سورہ فرقان کی غالباً آیت ہے, وانزلنا من السماء ماء طهورا, اور ہم نے آسمان سے طیب و طاہر پانی نازل کیا. اگلی آیت کو مربوط کروں, فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا, جب تمہیں پانی نہ ملے تو مٹی کے قریب جا کر پاکیزہ ہو جانا. آئے ہائے, مٹی کے قریب جا کر طیب و طاہر ہو جانا, پاکیزہ ہو جانا. اللہ پہلے اعلان کر رہا ہے وانزلنا من السماء ماء طهورا, ولایت دیکھے ہاں, ولی کا مرتبہ کیا ہوتا ہے. ہم نے آسمان سے طیب و طاہر پانی نازل کیا. اب میرے سامعین توجہ فرمائیں, پانی کہاں سے آیا؟ آسمان سے. اچھا, یہ آسمان کیوں بنا؟ آسمان کی خلقت کا سبب کیا ہے؟ حدیث قدسی سامنے آئی, لولا کلمہ خلقت الافلاک, اے میرے محمد اگر تمہیں بنانا مقصود نہ ہوتا میں آسمانوں کو نہ بناتا. اے ہائے ہائے, اگر تمہیں بنانا مقصود نہ ہوتا میں افلاک نہ بناتا. یہ فلک کی جمع ہے افلاک,
लौला कलमा खलक तुलफलाक, मैं आसमानों को ना बनाता। आसमानों को बनाया क्यों? तुम्हारी वजह से। आसमानों को खल्क क्यों किया? तुम्हारी वजह से। आसमानों को जीनत दी तारों से, तुम्हारी वजह से। आसमान को चांद से जोवार किया, तुम्हारी वजह से। आसमान को सूरज से चमकाया, तुम्हारी वजह से। यानी मालूम चला, जितनी चीजें आसमान के ऊपर हैं वो सब मोहम्मद की वजह से हैं। चूंकि मोहम्मद की वजह से आसमान है। अब मुझे बताएं, अर्श आसमान पे है, कुर्सी आसमान पे है, लौ आसमान पे है, जन्नत आसमान पे है, कलम आसमान पे है, किंदीलें आसमान पे है, कहकशाएं आसमान पे है, चांद आसमान पे है, हूरे आसमान पे है, गिलमा आसमान पे है, सूरज आसमान पे है, तूबा आसमान पे है, ये तमाम की तमाम चीजें आसमान पे हैं। तो अब मानना पड़ेगा, जन्नत के वजूद का सबब मोहम्मद है मुस्तफा, आसमान के वजूद का सबब मोहम्मद है मुस्तफा, तारों के चमकने का सबब मोहम्मद है मुस्तफा, चांद के जोवारी का सबब मोहम्मद है मुस्तफा, जन्नत के वजूद का सबब मोहम्मद है मुस्तफा, तूबा के वजूद का सबब मोहम्मद है मुस्तफा। यानी ये तमाम की तमाम चीजें खल्क हुई हैं मोहम्मद की वजह से। आसमान से बरसता है पानी और आसमान है मोहम्मद की वजह से। अब बात तो मरबूत करूं, जमीन किसकी वजह से बनी? सही बुखारी शरीफ का जुमला अर्ज कर रहा हूं, उसमें रवायत है कि जब भी रसूल मकबूल रसूल खुदा अली को बुलाते थे तो यही कहते थे, या अबू तुराब उद मिन्नी, अबू तुराब मेरे करीब आओ, मेरे करीब आओ। अबू तुराब यानी मिट्टी का बाप, तुराब का बाप। और हर बेटा वजूद पाता है अपने बाप की वजह से। आए, हर बेटा वजूद पाता है अपने बाप की वजह से। यानी मालूम चला, जमीन की खिलकत का सबब अली, जमीन की खिलकत का सबब अली, आसमान की खिलकत का सबब मोहम्मद। आसमान से बरसता है पानी, जुमला हवाले करने लगा हूं मैं, आसमान से बरसता है पानी, जमीन से उगता है अनाज, जमीन से मिलता है रिज़्क। आसमान मोहम्मद की वजह से, जमीन अली की वजह से, आसमान से पानी, जमीन से रिज़्क। यानी अगर मोहम्मद ना हो दुनिया प्यासी मर जाए, अली ना हो दुनिया भूखी मर जाए, अली ना हो दुनिया भूखी मर जाए, मोहम्मद ना हो दुनिया प्यासी मर जाए। यानी ये पूरी कायनात मोहम्मद और अली का सदका खा रही है और पी रही है। ये दोनों भाई न हो तो फिर किसी को रिज्क न मिले, किसी को पानी न मिले, कोई प्यासा मर जाए। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप चूंकि मौला के मातमदार हैं, लिहाजा मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि मेरी तबीयत थोड़ी अलील है, मैं बीमार चल रहा हूँ, तो दुआ फरमाइएगा कि मौला मुझे शिफाए कामिल अता फरमाए, क्योंकि मैं उनका जिक्र करता हूँ। बारकैफ अगर अली ना हो तो दुनिया भूखी मर जाए। क्या ज़ाते गिरामी है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अगर ये ना हो तो पानी ना मिले, आए हाय हाय, पानी ना मिले। अच्छा, आप जरा एक रुख और दिखाता हूं मैं आपको इस आयत का। अजनबे आदम के लिए फरमाया, कुंतु नबियन व आदम बैन अलमाए वत्तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम पानी और मिट्टी के दरमियान थे। यानी ना आदम पानी थे ना मिट्टी थे। अब बीच की शय तलाश कीजिए, आदम थे क्या? आदम एक अम्र थे जो अभी वजूद में नहीं आए थे। आदम बने कैसे हैं? अल्लाह ने कुरान में कहा ना, इन्नी खालिकुन बशरम मिन तीन, मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ, मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। अब देखिए, गौर कीजिएगा, मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। बशर बनेगा मिट्टी से, पहला बशर है आदम, जिसे अबुल बशर कहते हैं। ठीक है, खलीफतुल्लाह है आदम। रसूल फरमा रहे कि मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम पानी और मिट्टी के दरमियान थे। इधर कुरान में आगे अल्लाह कह रहा है कि मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। जनाब आदम की खिलकत का ऐलान अल्लाह कर रहा है कि मैं आदम को मिट्टी से बनाने वाला हूँ। आदम बने हैं पानी और मिट्टी से।
आदम बने हैं, अगर पहुंच गए आप तो फिर यहां नहीं होंगे, जिब्रील के हम सफर हो जाएंगे आप। आदम बने हैं पानी और मिट्टी से, अल्लाह कह रहा मैं मिट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। लौ लाक लमा खलक तुलफलाक, आसमान न होते अगर मोहम्मद न होता, पानी बरसता है आसमान से, यानी आसमान न हो तो पानी न हो, पानी न बरसे, मिट्टी है अली की वजह से, अली न हो तो तुराब न हो, मोहम्मद न हो तो पानी न हो। आदम बने हैं पानी और मिट्टी से, मेरी और आपकी क्या औकात है? अगर ये दो भाई मोहम्मद अली न हो तो हमारा बाप आदम वजूद न पाए। हाय हाय हाय, गौर किया आपने? हम और आप क्या है भाई? हमारा बाप आदम वजूद न पाए अगर ये मोहम्मद अली न हो। अब समझे अली ने क्यों कहा है? अनल्लज़ी खम्मरतु तीनत आदमा बेदई अरबईन सबहन, मही वाली हूँ जिसने आदम की मिट्टी 40 दिन तक खमीर की। मुझे और किसी उनवान पे जाना ही नहीं है, मेरे मौला के फजाइल ही इतने ज़्यादा हैं कि मैं किसी और के बारे में क्या जिक्र करूँ। इनके फजाइल सुनते रहिए, इबादत करते रहिए, गौर कीजिएगा। यह विलायत, आगे आयत बढ़ी, नया रुख दिखा रहा हूँ मैं आपको आज। फलम तजदुमान फतेमो सईदन तैयबा, अगर तुम्हें पानी न मिले तो मिट्टी के पास जाके तहारत कर लेना, पाकीज़ा हो जाना, मिट्टी के पास जाकर पाकीज़ा हो जाना। इस बात में मैं कोई तमीज़ नहीं कर रहा, बिना किसी तमीज़ के जुमला हवाले कर रहा हूँ। अगर पानी न मिले तो मिट्टी के पास जाकर पाकीज़ा हो जाना। पानी के वजूद का सबब मोहम्मद, मिट्टी के वजूद का सबब अली। अल्लाह इशारतन, क्योंकि कुरान कह रहा है ना कि मुझे गौर से पढ़ो, तदब्बुर करो, फिक्र करो। वला औरत बिन वला याबिसनिल्लाह फी किताब मुबीन, कोई खुश को तर ऐसा है ही नहीं जो मुझ में मौजूद ना हो, बस तलाश करने वाली नज़रें चाहिए। मौजूद हर चीज़ है कुरान में। पानी ना मिले, मिट्टी के पास जाके पाकीज़ा हो जाओ। पानी ना मिलेगा क्या मतलब? पानी के वजूद का सबब मोहम्मद, मिट्टी के वजूद का सबब अली। यानी अल्लाह इशारतन बता रहा है पानी ना मिलेगा मतलब क्या, यानी अगर मोहम्मद तुम्हारे दरमियान से बज़ाहिर चले जाएं। जुमला बड़ी आहिस्तगी से हवाले कर रहा हूँ, देखता हूँ आपके जहनों का इम्तिहान ले रहा हूँ। अगर मोहम्मद मुस्तफ़ा बज़ाहिर चले जाएं, बज़ाहिर मैंने कहा है, बज़ाहिर अगर चले जाएं तो क्या करो? मिट्टी के पास जाके पाकीज़ा हो जाओ, पाकीज़ा हो जाओ, पाकीज़ा हो जाओ। मिट्टी के वजूद का सबब अली। यानी अल्लाह बता रहा है अगर मोहम्मद तुम्हें ना मिले, अली की दहलीज पे जाके पाकीज़ा हो जाना। खुश्क मौजू है विलायत का इख्तियार, अगर अली मौजूद रहेगा विलायत, अली मौजूद रहेगा। अब गौर कीजिएगा, जब वली का कमाल था, जब कुरान ने कहा फस अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, पूछो अहल ज़िक्र से अगर तुम नहीं जानते। देखिए वली कौन होता है, पूछो अहल ज़िक्र से अगर तुम नहीं जानते। क्या नहीं जानते? अल्लाह ने इस्तिस्ना नहीं किया, विदाउट एनी एक्सेप्शन कहा जो तुम नहीं जानते। अच्छा, अगर मैं नहीं जानता कि इस दीवार के पुश्त पे क्या हो रहा है तो अहले ज़िक्र से पूछूं। अब अहले ज़िक्र कौन? अकाबरीन ने लिखा और बुज़ुर्गों ने भी बताया इससे मुराद उलमा, कुछ ने कहा नहीं इससे मुराद उस्ताद। अच्छा तो ठीक है, जो बच्चे पढ़ते हैं वो अपने उस्ताद से पूछे कभी जाके क्लास रूम में, सर दूसरे रूम में क्या हो रहा है, बता पाएंगे उस्ताद? नहीं बता पाएंगे। अच्छा जो उलमा है उलमा से पूछें, अच्छा इस टाइम बताइए फलाएँ घर में क्या माहौल है, मैंने इस टाइम क्या खाया हुआ है। अल्लाह ने तो ये नहीं कहा ना कि क्या पूछना है, अल्लाह ने कहा अगर तुम नहीं जानते। फस अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते अहल ज़िक्र से पूछो। अब हम जो भी नहीं जानते हम अहल ज़िक्र से पूछेंगे। अच्छा ये अहल ज़िक्र है कौन, हम कैसे तलाश करें अहले ज़िक्र कौन है, कैसे हम पहचाने अहले ज़िक्र को? अल्लाह ने ऐलान तो नहीं किया, खाली यही कहा फसलू
फसलु, अगर इस जुमले पर गौर कर लिया तो अहले जिक्र मिल जाएगा आपको। फसलु पूछो, फसलु पूछो आला जिक्र इन कुन तुम ला तालमून, अहले जिक्र से अगर तुम नहीं जानते। मैं तलाश करने लगा ये अहले जिक्र कौन है। आदम के ज़माने में तसव्वुर करता हुआ रूहानी एतबार से सफ़र करता हुआ पहुंचा, मैंने देखा शायद आदम हो अहले ज़िक्र जो सवाल का जवाब दे। देखा आदम ने कोई दावा नहीं किया। नूह के ज़माने में आया, खाली चला आया। इब्राहिम के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। मूसा के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। यहया के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। याकूब के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। यूसुफ के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। ज़करिया के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। यूशा बिन नून के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। हारून के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। सुलेमान के ज़माने में आया, खाली वापस आ गया। ईसा के जमाने में आया, खाली वापस आ गया। सफर करता रहा, मैंने देखा मस्जिद कूफा में खतीबे मिंबरे आजम है जो खड़ा हुआ कह रहा है सलूनी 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 सलूनी। पूछो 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 अल्लाह कह रहा है फसलू पूछो। किसी ने दावा नहीं किया। अली आए, सलूनी सलूनी पूछो पूछो। क्या पूछना है? पूछो पूछो, जो पूछना है पूछो। जो तुम नहीं जानते वो पूछो। अगर तुम आसमान की खबरें नहीं जानते, आसमान की खबरें अली से पूछो। अगर तुम तातुलर्स की चीज़ें नहीं जानते, अली से पूछो। तुम्हारे घर में क्या हो रहा है, अली से पूछो। तुमने क्या खाया है, अली से पूछो। अली बताएगा। कैसे बताएगा? अली ने कहा ये लुआब रसूल खुदा का असर है। हाय हाय, अभी अली ने अपना इल्म नहीं दिखाया, ये तो लुआब रसूल का असर था जो अली ने कहा सलूनी सलूनी सलूनी। अच्छा, ये अली है जिन्होंने सिर्फ 3 दिन रसूल की जबान चूसी तो सलूनी का दावा कर दिया। घर जाके सोचिएगा हुसैन क्या होगा जिसने 3 साल तक रसूल की जबान चूसी। और किया हुसैन का मकाम क्या होगा? एक अली ने जिसने 3 दिन रसूल की जबान चूसी। अल्लाह अकबर। ये इल्म रसूल का जाहिल कहने वाले जरा देखें जो अली कह रहा है ना अब्द मिन अबीद मोहम्मद, मैं मोहम्मद का एक अब्द हूँ। वो कह रहा है सलूनी सलूनी, शर्म नहीं आती? जिसका अब्द सलूनी का दावा करे वो जाहिल होगा। जुल्म रसूल पर ये विलायत का मर्तबा देखें आप। दावा किया अली ने मस्जिद में, छलक रहे मुसलमान। एक शख्स खड़ा हुआ कह या अली इस वक्त जिब्रील कहाँ है? आए या अली जिब्रील कहाँ है? फर्रा यमीनन व शिमालन, अली ने दाएं देखा बाएं देखा। फराल समा आसमान की तरफ देखा, फराल अर्ज ज़मीन की तरफ देखा। उसके बाद कहा अंत जिब्रील। मैं कुर्बान ना हो जाऊँ आपकी समातों के, क्या कहने। यही तो फ़ायदा है अली वाला होने का। अली को दिल में बसाओ जहालत दूर हो जाती है। क्या तुम जिब्रील हो? जिब्रील ने कहा कैसे बताया आपने? क्या मैंने आसमान पे देखा तुम दिखाई नहीं पड़े, मैंने ज़मीन की तहों में देखा तुम नज़र नहीं आए, मैंने दाई तरफ देखा जहाँ तक अल्लाह ने हद मुकर्रर की है तुम दिखाई नहीं पड़े, बाएं जानिब देखा तुम दिखाई नहीं पड़े, बस मेरा यकीन कामिल हो गया तुम जिब्रील हो। इसलिए कि अली का यकीन कामिल ही होगा। लौ कशफल गता मस्तत यकीना, अली की आंखों के सामने से अगर पर्दे हटा भी दिए जाएं तब भी अली के यकीन में ना इजाफा होगा ना कमी आएगी। ज़रूरी नहीं कि हर जुमले पर ताकत लगाई जाए। जैसे अली ने कहा तुम जिब्रील हो, जिब्रील ने कहा सद्दक तैया अमीर अल मोमिनीन, आपने बिल्कुल सच फरमाया मैं जिब्रील हूँ। और ये कह के जिब्रील ने पर निकाले, उसके बाद परवाज़ किया, दीवार शगाफ हुई, जिब्रील चले गए। मैं कहूँगा जिब्रील तुम आए दरवाजे थे गए हो
छत में शगाफ करके, ये छत तोड़ के क्यों गए? वापस जिस दरवाजे से आए थे चले जाते, जिब्रील कहेंगे अरे अली के दुश्मनों को नहीं जानते, अगर मैं दरवाजे से चला जाता कल को ये कहते अली ने किसी को पैसा दे के तय किया था कि जब मैं ये दावा करूं तुम खड़े हो जाना, लिहाजा मैं उन पर हुज्जत तमाम करने के लिए आया दरवाजे से हूं, जाऊंगा नहीं, जाऊंगा दीवार तोड़ के। अरे जिब्रील अल्लाह ने तुम्हें अख्तियार दिया है, तुम यूं भी जा सकते थे, पर निकाल दिए तो लोग समझ जाते तुम जिब्रील हो, ये दीवार क्यों तोड़ी, ये छत क्यों तोड़ डाली? जिब्रील आवाज देगा नादान मैं छत न तोड़ता, लेकिन चूंकि अली का शागिर्द हूं इसलिए बताना जरूरी है, मेरा उस्ताद आया था काबे की दीवार तोड़ के, मैं दीवार तोड़ के जाऊं। और किया सलवात पढ़ दे बावाज़े बुलंद, और फरमाया आपने यह विलायत का इख्तदार, यह विलायत की मंजिल, विलायत की कुव्वत का अंदाजा कौन लगा सकता है? जिसमें वो ला शरीक शरीक हो उसकी हदें कौन जानेगा? कोई नहीं जान सकता विलायत की हुदूद कहाँ तक है। अल्लाह भी वली है, रसूल भी वली है, और अली भी वली है। फर्क क्या है? अल्लाह जाती वली है, मोहम्मद और अली की विलायत अल्लाह की अता करदा है। और किया आपने, इनकी विलायत जाती नहीं, अल्लाह ने इन्हें विलायत दी है, लेकिन अल्लाह की विलायत जाती है। वो वली जब से है तब से इनको उसने विलायत दी। विलायत की ताकत का भी एक नमूना दिखा दूं आपको। जंग चल रही है, तलवारें चमक रही है, हर तरफ सरफ़ज़ा में उड़ रहे हैं, अली के दुल्फ़िकार कभी दाएं चमकती कभी बाएं चमकती, कभी जालिम के सर पर चमक के कमर पे आ जाती है, हाय चल रही है बिजली की तरह अली की तलवार, अली की जुल्फिकार। एक जालिम आया उसकी तलवार छूट गई, अली की जुल्फिकार उसके सर पे चलने वाली थी, जैसे ही उसकी तलवार छूटी, जुमले को महसूस कीजिएगा, जैसे ही तलवार छूटी अली की जुल्फ़िकार फिजा में मीज़ान अदालत इलाहिया की तरह ठहर गई। हाय हाय, कहाँ से जुमले लाऊं मैं? मीज़ान अदालत इलाहिया की तरह अली की जुल्फ़िकार फिजा में मुअल्लक हो गई। वो जिसकी तलवार गिरी थी वो समझा कि मेरा सर गया के गया, जब सर नहीं कटा उसने सर उठाया, या अली ने सर नहीं काटा मेरा? अली मुस्कुराए, तूने इतनी जंगें देखी मेरी, कभी निहत्ते पर वार करते देखा अली को? कभी निहत्ते पर तलवार चलाते हुए देखा अली को? कल लेकिन अब कर लो वार, वरना अगर मैंने तलवार उठा ली। अली ने कहा अच्छा तो फिर ऐसा कर, मैं हमला नहीं करता, तलवार उठा, और तेरे दिल में अगर हसरत हो तो पहले जाके अपने घर वालों से मुलाकात करके आ। कहा क्यों? कहा मुझे मारने की हसरत है तेरे दिल में? कहा हाँ। का इसलिए कह रहा हूँ मिल के आ, क्योंकि जब तू मिल कर आएगा तो तेरी हसरत हसरत रह जाएगी। उसने कहा नहीं, ये तुम्हारा कमाल तो नहीं ना जो इतना फख्र करते हो अपनी शुजात पे। अच्छा किसका कमाल? ए जुल्फ़िकार का कमाल है, तुम्हारा कमाल नहीं जो इतने लोगों को फिन्नार कर देते हो, इतने लोगों के सर उड़ा देते हो, तुम्हारा कमाल नहीं। अली ने कहा अच्छा ये मेरा कमाल नहीं? कहा नहीं, अगर मेरे पास जुल्फ़िकार होती तो तुमसे तेज काटता लोगों को। अली ने कहा अच्छा, चूंकि ये वली ये खुदा था। अब देखिएगा वली कौन होता है। अली ने कहा ठीक, मैं तेरी आखिरी आरजू पूरी कर देता हूँ, अगर ये कमाल जुल्फ़िकार का है तो ले जमीन पर रखता हूँ, उठा ले। अली ने कह के जुल्फिकार जमीन पर रखे, क्या उठा? आगे बढ़े,
बदन में जितनी ताकत थी पूरी ताकत को सर्फ किया, कोशिश की कि जुल्फिकार का दस्ता पकड़ के जुल्फिकार को उठाएं, कैसे मस ना हुई। याली अगर इजाजत दें तो एक दो लोगों को बुलाऊं, अली ने कहा पूरी कायनात मिल के भी नहीं उठा पाएगी। पूरी कायनात मिल के भी नहीं उठा पाएगी। अगर तुम यह समझते हो कि अली ने ऐसे कह दिया है तो बुला लो। इन्होंने अपने एतबार से मुंतखब तरीन, यानी जैसे आज के ज़माने में कह लीजिए जिन्हें आदमी देखा जिम वाले ज़बरदस्त लड़के, वो ज़बरदस्त उन्होंने बुलाया कि उनके हिसाब से ज़बरदस्त। लेकिन ये भूल गए थे ये कुदरत खुदा है, ये वजहुल्ला है, ये लसानुल्ला है, ये यदुल्ला है। अब जुमला सुनिएगा, इसमें कोई खिताबत नहीं, वली का जुमला आपके हवाले करूँगा, कैसे आप सुनेंगे ये आप जाने। तलवार ज़मीन पाए ये नहीं उठा पाए, दो तीन लोगों को और इकट्ठा किया, उन्होंने कह रहे भाई तुम हटो हम अकेले उठाएंगे। जो आए थे वो भी आए नहीं उठी। उन्होंने कहा देखो ऐसा है तुम्हारी ताकत में कमी आ गई है, हम उठाते हैं। भाई कई लोग मिल के पहले यके बाद दीगर आते रहे उठाने के लिए, नहीं उठा पाए। फिर सबने कहा कि ऐसा है अलग अलग उठाओगे तो नहीं उठा पाओगे, मिल के उठाओ ताकि सारी कुव्वत जमा हो जाए और तलवार उठा लो। जब मैं सोचता हूँ कि अगर तलवार उठा भी लेते चलाते कैसे, मिल के उठा तो लेते अगर मान लिया जाए। लेकिन जब अली की सच्ची जबान ने कह दिया कि पूरी कायनात मिल के नहीं उठा सकती तो सवाल ही नहीं पैदा होता। खैर हुज्जत तमाम करने के लिए आखिरी बात अर्ज कर रहा हूँ, हुज्जत तमाम करने के लिए अली ने कहा ठीक है उठाओ, जितने लोग थे आए, पूरी ताकत लगाई सबने मिल के, चाहा कि अली की तलवार उठा ले, नहीं उठी। जुमला हवाले करने जा रहा हूँ आपके, पूरी कोशिश के बावजूद जब जुल्फिकार नहीं उठी, अली आगे बढ़े, दो उंगलियों के इशारे पर जुल्फिकार को उठा लिया। जुल्फिकार उठाने के बाद वैसे ही फिजा में घुमाई जैसे घुमाते थे, तलवार चमकने लगी, हैरत से कहने लगे हाथों को जोड़ के या अली ये बात क्या है, हम इतने लोग मिल के नहीं उठा पाए, आपने उंगली के इशारे से कैसे उठाया। जुमला सुने मौला का कैसे उठाया, अली ने कहा बदबख्त मैंने तुझे अपनी तलवार दी थी, यदुल्ला ही हाथ नहीं दिए थे, तलवार दी थी अपने हाथ नहीं दिए थे। तलवार आसमान की है, इसे उठाने के लिए यदुल्ला ही हाथ चाहिए, आम हाथ इसे उठा भी नहीं सकते, इसे नहीं उठा पाएंगे। यह विलायत का कमाल, और ऐसा नहीं कि इनके यहाँ सिर्फ यही विलायत में बाकमाल होते हैं, इनके यहाँ का बच्चा भी होता है तो वो भी विलायत में बाकमाल होता है। सलूनी का दावा किया था मौला ने, सलूनी सलूनी पूछो ये सिर्फ एक वली कर सकता है। तारीख भरी पड़ी है जिसने भी इसके बाद दावा किया, अली या औलादे अली के अलावा, वो रुसवा हुआ, जलील हुआ, बर्बाद हुआ, तबाह हुआ, जिल्लत उसका मुकद्दर बनी। आखिरी जुमला आपके हवाले करके मजलिस तमाम कर रहा हूँ, जब अली ने दावा किया किसी की आग बुझ ना पाई, सवाल कर कर के परेशान, लेकिन अली हर बार जवाब दे देते थे। जब बज़ाहिर अली दुनिया से चले गए, इमाम हसन के पास आए, कहने लगे तुम्हारे बाबा ने दावा किया था सलूनी सलूनी, इमाम ने कहा हाँ, इमाम हसन भी वली हैं याद रखिएगा, कहाँ किया था, कहा अच्छा तो क्या आप भी कर सकते हैं, आप भी कर सकते हैं, कहा जो दावा मेरे बाबा का है वही मेरा होगा और वही हमारे आखिरी मोहम्मद का होगा, पूछो तुम्हें कमी नजर नहीं आएगी। उन्होंने कहा अच्छा पूछूं, कहा पूछो, पास में एक बाग था खजूर का, खजूर लदे हुए थे, एक पेड़ की तरफ देखा, कहा अच्छा ये बता दीजिए इस पेड़ में कितनी खजूरें हैं, इस पेड़ में कितनी खजूरें हैं। इमाम मुस्कुराए, उफ
यही सवाल है तेरा? कहा क्यों, इतना बड़ा सवाल किया मैंने? ये बड़ा सवाल है, चल तेरे हिसाब से बड़ा है, जवाब सुन। इस दरख्त में 4004 खजूरें हैं, 4004 खजूरें। बड़ा सयाना था सायल, उसने कहा बुलाओ मजदूर, उतरवाओ खजूरें, गिनवाओ, ऐसे नहीं मानूंगा। इमाम ने कहा बुला। आए मजदूर, बात तमाम हो रही है, इंशाल्लाह अगर आप पहुंच गए तो लुत्फ आ जाएगा आपको। आए मजदूर, उतारने लगे खजूरें, खजूरें उतरी। साहिल ने कहा ऐसा करो, इसे शुमार करो, गिनो, इसे काउंट करो कितने हैं। खजूर गिनना शुरू किया, 2000, 3000, 4000, 4001, 4002, 4003, 4004 पे ख़त्म खजूरें। जब 4004 पे खजूरें ख़त्म हो गईं, तो हैरत के साथ इमाम हसन की तरफ देख के कहने लगा, ए अली के बेटे ये बताइए, आपने इतने यकीन के साथ कैसे कहा कि इसके अंदर 4004 खजूरें हैं? अगर एक कम हो जाती या एक ज्यादा हो जाती तो आपकी बात का क्या होता? इमाम हसन ने उसकी तरफ देखा, क्या मैं अली का बेटा हूँ जिसने दावाए सलोने किया था? अगर इसके अंदर 4005 भी होती तब भी हसन ने कह दिया था 4004 हो तो होगी। और किया का अगर होती भी 4004 से कम होती या ज्यादा होती तब भी उन्हें होना पड़ता, इसलिए कि हसन ने कह दिया था। जब मेरी माँ ने कहा था दर्जी कपड़े लाएगा तो रिजवान आया नहीं, सिर्फ ये कहेंगे वो होगा। ये विलायत है, विलायत का वो मकाम है, इसीलिए कहा है हदीस कुदसी है, विलायत अली जिन हिसनी फमन दखला हिसनी आमन अमीन अजाबी। विलायत अली, अल्लाह कह रहा है विलायत अली मेरा किला है, फमन दखला हिसनी जो मेरे इस किले में दाखिल हो गया, आमन अमीन अजाबी वो मेरे अजाब से महफूज हो गया। यानी सारा दारो मदार विलायत पर, इसीलिए कहा अल यौमा यइसल्लज़ीना कफरू मिन दीनकुम, आज के दिन काफिर तुम्हारे दीन से मायूस हो गया। मायूस हुआ क्यों? क्योंकि आज के दिन अली की विलायत का ऐलान हुआ, तो अली की विलायत के ऐलान से मायूसी क्यों आई? भाई क्या ऐसा है, अगर आप नहीं समझ सकते तो कुफ्र से पूछिए मायूसी आई क्यों। चलो भाई कुफर से पूछते हैं, भाई तुम्हारे अंदर मायूसी क्यों आई? क्या मायूसी इसलिए आई कि जब मोहम्मद ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, हमने कहा चलो मान लो मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, मोहम्मद ने कहा नमाज पढ़ो, हमने कहा मान लो मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, क्या रोज़ा रखो, हमने मान लिया मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, मोहम्मद ने हज का पैगाम दिया, हमने सोचा मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, मोहम्मद ने ज़कात का पैगाम दिया, हमने सोचा मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, तो मायूस क्यों हुए? क्या मायूस इसलिए है कि हमने सोचा था मोहम्मद के जाने के बाद मिटा देंगे, लेकिन मोहम्मद ने अली को मन कुंत मौला कहके आज दीन का वारिस बना दिया, आज दीन का वारिस बना दिया। अब चूंकि अली रहेगा तो दीन रहेगा, अली रहेगा नमाज रहेगी, अली रहेगा रोजा रहेगा, अली रहेगा हज भी रहेगा। और अली के विलायत पर मायूसी इसलिए है क्योंकि नबूवत तो ख़त्म है लेकिन विलायत ख़त्म नहीं, विलायत का सिलसिला चलता रहेगा। और ये विलायत का कमाल था जो करबला के मसायब को जिगर पर बर्दाश्त किया, आम इंसान के बस की बात नहीं। आज मजलिस जो ताखिर से हुई वो आप जानते हैं क्यों हुई? आसमान से मूसलाधार बारिश हुई, मुहर्रम का चांद निकल आया, कल पहली मुहर्रम है, मुझे लगता है शायद आसमान शर्मिंदा है कि ये हुसैन तुम्हारे बच्चों को कल पानी न मिला। ये शर्मसारी के आंसू हैं,
मैं आसमान से कहूँगा, हे आसमान, काश तू रोज़े आशूरा करबला की ज़मीन पे बरस जाता तो हुसैन के बच्चों की आवाज़ें ना आती अलताश। अल्लाहु अकबर, क्या मुसीबत है गरीब ज़हरा की। इधर मैंने ज़िक्र शुरू किया, आपकी आंखें नम हो गईं। दे लीजिए पुरसा, आमादा हो जाइए, हुसैन आपके घर में मेहमान हो चुके हैं। और हुसैन तन्हा नहीं आए, जब हुसैन का आज़ा खाना सज जाता है तो हुसैन की वो माँ उम्मत ने जिसका पहलू तोड़ डाला वो माँ आती है और वो तन्हा नहीं आती। मुसाफिर आए शाम ज़ैनब को अपने हमरा लेती है और ज़ैनब भी अकेले नहीं आती। हुसैन की उस यतीमा बेटी सकीना को लेती है जिसके रुखसारों पर शिमर के तमाचों के निशान कब्र की दीवारों तक रहे। और जज़ाक अल्लाह दिल पुरसा, बहुत तवील मसाइब नहीं पढ़ना। चांद मुहर्रम का कभी मदीने वालों ने फलक पे नहीं देखा, फिर कैसे मालूम चला कि मुहर्रम का चांद हो गया। मदीने वाले कहते हैं, हमने कभी माह मुहर्रम का चांद फलक पे नहीं देखा। जाफर सादिक के घर से रोने की इतनी आवाजें आती थी कि हमें यकीन हो जाता था कि मुहर्रम का चांद निकल आया। जज़ाकअल्लाह, जज़ाकअल ज़हरा, जज़ाकअल हुसैन, जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अरबाब अज़ा, दे लीजिए पुरसा, हुसैन की गरीब माँ अपना रुमाल लेकर आई होगी। कभी किसी मातमदार के पास लाओ मेरे हुसैन की अमानत कहाँ है, लाओ मेरे हुसैन के ज़ख्मों के मरहम कहाँ है। अरबाब अज़ा, मजलिस को तमाम करता हूँ एक रवायत पढ़ के, इसलिए कि बानी मजलिस की फरमाइश थी, गाजी अब्बास की मुसीबत और मौला हुसैन की मुसीबत पढ़ी जाए। नहीं पढ़ी जा सकती, इसलिए कि गाजी की मुसीबत कोई दो जुमलों की नहीं, हुसैन की मुसीबत कोई दो लफ्ज़ों की नहीं, लेकिन एक जुमला गाजी के लिए कहता हूँ और हुसैन की थोड़ी शहादत पढ़ के मजलिस तमाम करता हूँ। अब्बास, उस इत्मीनान का नाम है कि जब तक अब्बास थे हुसैन मुतमईन रहे। अल्लाहु अकबर। मसायब पढ़ने की चीज़ नहीं, अगर एक जुमला महसूस कर ले इंसान तो उसके रोने के लिए काफ़ी। अब्बास, एतबार दिल ज़ैनब का नाम, जब तक अब्बास सलामत है ज़ैनब को यकीन है मेरे सर की चादर कोई नहीं उतार सकता। इधर अब्बास के बाजू कटे, ज़ैनब ने बीबियों के सामने हाथ जोड़ मांगी, बीबियों मुझे माफ करना, मैं अपना वादा वापस लेती हूँ, अब तुम्हारे पर्दे की जिम्मेदार नहीं, इसलिए कि मेरा गाजी मारा गया। और जज़ाकअल्लाह मौला कोई गम ना दे, मेरा गाजी मारा गया। अब्बास, हुसैन के इत्मीनान का नाम, ज़ैनब के एतबार का नाम। अब्बास जब शहीद हो गए, अली अकबर का लाशा हुसैन उठा चुके, बर्छी निकालते वक्त अब्बास की याद ज़रूर आई होगी। दरिया की तरफ हुसैन ने देखा ज़रूर होगा, अब्बास अगर तुम होते तो क्या मुझे अकबर के सीने से नेज़ा निकालना पड़ता। अब्बास, अकबर का लाशा उठाते वक्त भी शायद हुसैन ने कहा हो, अब्बास अगर तुम होते तो क्या बूढ़े बाप को जवान का लाशा उठाना पड़ता। अब्बास की लाश दरिया पे तड़पी होगी। अरबाब अज़ा, मसायब तमाम करूं। हुसैन आखिरी रुख्सत के लिए खैमे में आए, बानी मजलिस की फरमाइश पर मसायब पढ़ रहा हूं। हुसैन आए रुख्सत के लिए, अगर किसी के दिल को चोट लगे तो मुझे माफ़ करे और जिसे रोना ना आए, इमाम जाफर सादिक का फरमान है, वो नमाज की पाबंदी करे और अल्लाह से दुआ मांगे, परवरदिगार मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा। पता नहीं कौन सा गुनाह ऐसा हो गया जिसकी वजह से मेरी फुरात गम खुश्क हो गई,
हुसैन पर रोने की दुआ मांगा कीजिए। अरबाब अज़ा हुसैन आए, ज़ैनब से रुखसत हुए, सकीना से रुखसत हुए, आबिद बीमार को वसीयतें कर दी। जब जाने लगे तो एक बार ज़ैनब को बुलाया कि ज़ैनब, जो अम्मा ने पोशाक दी थी वो ला के मुझे दो। हुसैन ने वो पोशाक मंगाई, वो कुर्ता मंगाया, उसे गिरेबान चाक करके पहना। जैसे गिरेबान चाक करके पहना, ज़ैनब ने हुसैन के गले की तरफ हसरत भरी निगाहों से देख के कहा, भैया जरा अपना गला मेरे करीब तो लेकर आओ। हुसैन आगे बढ़े, ज़ैनब ने हुसैन के गले का बोसा लिया। ज़ैनब तुमने बोसा क्यों लिया? का भैया अम्मा से अक्सर सुनती थी तुम्हारे सूखे गले पर खंजर चलेगा। जब हुसैन के गले का बोसा ले चुकी ज़ैनब, हुसैन ने इत्मीनान की सांस ली। का ज़ैनब तुमने मेरे गले का बोसा ले लिया, मजलिस तमाम होने को है, दे लीजिए पुरसा, शर्माइएगा नहीं रोने में। हाँ भैया मैंने बोसा ले लिया। ज़ैनब जरा मेरे करीब आओ। ज़ैनब करीब आई, कह ज़ैनब बाजू उठाओ। बाजू उठाए, कहा जरा अपने बाजुओं से रिदा को हटाओ। अल्लाहु अकबर, ज़ैनब ने रिदा को हटाया। हुसैन ने अश्कबार आंखों के साथ हुसैन ने ज़ैनब के बाजुओं का बोसा लिया और जाने लगे। ज़ैनब ने दामन पकड़ लिया, भैया जाने से पहले बताओ तो सही तुमने बाजू क्यों चूमे? क्या ज़ैनब मेरे सर कटने के बाद तेरे बाजुओं में रसल बदेगी, तेरे सर से चादर छीनेगी? बस दो मिनट मजलिस तमाम हो गई, सब तमाम किया मैंने मसायब, नहीं पढ़ता सारे मसायब। हुसैन रहवार पे सवार हुए, चले मक्तल की जानिब। मुझे वो रवायत नहीं पढ़नी कि सकीना कैसे सुमो से लिपटी, क्या हुआ। हुसैन बस सवार हुए घोड़े पर, वो वाकया हुआ। हुसैन चले, ये जहन में रहे तीन दिन का भूखा प्यासा है हुसैन। ये वही हुसैन है जिसने सबके लाशें मक्तल से उठाए हैं। कमर टूटी हुई है अब्बास की जुदाई में, आंखों की बीनाई अली अकबर का गम ले गया। हुसैन मक्तल में आए, बड़बड़ के हमला करना शुरू किया, तुमने मेरे अब्बास को मार डाला, ये मेरे अब्बास की तरफ से हमला, तुमने मेरे कासिम को पामाल कर दिया, ये कासिम की तरफ से हमला, तुमने मेरे अली अकबर के सीने में नेजा तोड़ा, ये अकबर की तरफ से हमला। हुसैन हमले पर हमला कर रहे थे, जालिम के लहू से जुल्फ़िकार तर थी, हुसैन की आस्तीनों तक लहू आता रहा, लहू टपक रहा था कि उसी असना में आवाज़ आई, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजई इला रब्बिका राज़ियतन मर्ज़िया। ए नफ्स मुतमईना पलटा, लौटा अपने रब की तरफ। बस जैसे ही आवाज आई, हुसैन ने तलवार को नियाम में रखा, तलवार नियाम में गई कि सैयद पर मुसीबत टूट पड़ी। जो फौजें भाग रही थी वो वापस आई, किसी ने सैयद को नेजा मारा, किसी ने मजलूम को तलवार से जख्मी किया। रवायत कहती है जिनके पास कुछ नहीं था वो करबला की जलती हुई रेत उठाते थे और मजलूम के जख्मों पे डालते थे। ये जुमला कभी महसूस कीजिएगा, जब जख्मों में कोई चीज पड़ जाए तो बड़ी चुभन होती है। हुसैन कितना जख्मी है, मेरा नीस अल्लाह मकाम ने कहा ना, 1900 है जख्म तने चाक चाक पर। अरे ज़ैनब निकल, हुसैन तड़पता है खाक पर, इतने जख्म है हुसैन के बदन पर।
हुसैन पुश्तर हवार पर डगमगा रहे हैं। आवाज दिया, माँ तेरा हुसैन हवार से गिरने वाला है, आ जाओ। हुसैन के जबीन पर एक नेजा लगा, हुसैन जमीन पाए, कैसे आए मुझे नहीं मालूम। हुसैन जमीन पाए, जख्मों से चूर चूर है हुसैन। जालिमों ने हुसैन का इहाता किया, हुसैन को अपने हिसार में लिया। हुसैन के बदन में कोई हरकत नहीं थी। एक जालिम आगे बढ़ा, हुसैन को हिलाया, हुसैन जिंदा हो या मर गए। इसी जुमले में मजलिस तमाम हो जाएगी। हुसैन जिंदा हो या मर गए, हुसैन के बदन में कोई हरकत नहीं हुई। सेनान मलाउन आगे बढ़ा, हुसैन जिंदा हो या मर गए। अल्लाह अकबर, आप तसव्वुर करें, इतना प्यासा हुसैन, जख्मों से चूर चूर हुसैन, गश के आलम में है हुसैन, हुसैन के बदन में हरकत नहीं। जालिम आगे बढ़ते जाते हैं, अशस आगे आया, हुसैन को जुम्बिश दी, हुसैन जिंदा हो या मर गए, हुसैन के बदन में हरकत नहीं हुई। कैसे कंदी आगे आया, हुसैन जिंदा हो या मर गए, हुसैन के बदन में हरकत नहीं हुई। जब ये जालिम थक हार चुके, हुसैन के बदन में हरकत नहीं हुई, खुदा लानत करे शिमरे मलाउन पर, वो आगे बढ़ा, इनसे कहने लगा, देखो तुम नहीं पता कर पाओगे कि हुसैन जिंदा है या मर गए। जालिमों ने कहा, तू कैसे मालूम करेगा हुसैन जिंदा है या मर गए। मजलिस तमाम हो गई, हुसैन जिंदा है या मर गए। शिमर कहता है, ठहरो अभी देखना, मैं बताऊंगा हुसैन जिंदा है या मर गए। शिमर मलाउन करीब आया, हुसैन को जुम्बिश दी, हुसैन जिंदा हो या मर गए। हुसैन के बदन में हरकत नहीं हुई। शिमर ने कहा, हुसैन मर गया, चलो ज़ैनब की चादर लूटो, खैमों में आग लगाओ, सकीना को तमाचे लगाओ। हुसैन के बदल में हरकत आई, ए शेम आजा, मैं जिंदा हूं, मेरा गला काट ले। शेमर आगे आया, जुल्फों में हाथ दी, हुसैन का खुश्क गला, शेमर का खंजर, जारा चीखती रही, ओ मेरा गरीब लाल, ओ मेरा गरीब मुसाफिर, ओ मेरा प्यासा हुसैन, मेरे चक्किया पीस पीस के पाला है, मेरे हुसैन पे तरस खा, मेरे हुसैन पर रहम कर। सियाह आंधियां चलने लगी, फरात का पानी ने जो उछला, अला कुतल हुसैन बेकरबला की आवाज़ गूंजने लगी।